बहुत ही ज़बरदस्त बच्चे वाली बकरी चेक करें माशाल्लाह से, बिल्कुल मुनासिब कीमत वाली बकरी है। और इसका जो दूध होता है ना वो भी बहुत ही ज़बरदस्त, ज़्यादा से ज़्यादा दूध होता है। अगर ना जो बच्चे ना वो क्वालिटी वाली पाठ है बकरी का, आप दूध से हवाना चेक करें माशाल्लाह से। ये जहाँ बच्चे ने दूध पी भी लिया अभी, बहुत ही बड़ा हवाना था ये थोड़ी देर पहले, मगर बच्चे ने कुछ दूध पी लिया है जिसकी वजह से आपको हवाना भी कम नज़र आ रहा है। मगर बकरी में जो दूध होता है वो 1.5 kg होता है, जिस मालिक से लिए उसने बोला है। खुराक शराक कब अच्छी डालेंगे तो इससे भी ज़्यादा दूध कर जाएगी। बहुत ही मुनासिब कीमत वाली बच्चे वाली बकरी है। इसके साथ जो पट है ना वो बहुत आला नस्ल की क्वालिटी वाली पट है, बहुत ही मुनासिब कीमत में हमने लगाई हुई है बच्चे वाली बकरी है। जिस भाई को भी ये चाहिए फ़ौरन डन कर सकते हैं हमारे साथ। इसकी जो पट है वो भी आपको दिखाते हैं। इसका जो पट है वो बड़ी पट है, अकेली पट है इसकी 10-12 हज़ार की पट है। बच्चा दूध पी रहा है, ये देखें बच्चा ना इसका दूध पी रहा है। बकरी के नीचे दूध भी माशाल्लाह से अच्छा खासा था। और ये जो पट है ये भी अच्छी क्वालिटी वाली पट है। बकरी आराम सुकून से देखें खा रही है, बिल्कुल मुनासिब कीमत में ये बच्चे वाली बकरी लगाई हुई है। ज़बरदस्त बकरी है, नीचे पट है इसकी क्वालिटी वाली पट है। ये देखें जो बच्चा ना इसका घास भी खा लेता है और दूध भी पी लेता है, मगर जो दूध होता है वो आप घर के लिए इस्तेमाल कर लीजिए। बच्चा इसका दूध भी पीता है और चारा भी खाता है। ज़्यादातर हम बच्चे को ना चारा डालते हैं, और आप भी चारा डाल के ना दूध घर के लिए इस्तेमाल कर लीजिएगा। जिस माले से हमने लिया ना ये दूध घर के लिए इस्तेमाल करते थे और बच्चे को चारा डालते थे। बस ले चलो टोर होगा। बच्चे की स्पीड चेक करें माशाल्लाह, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ऊंची लंबी मोटी ताज़ी पाट चेक करें। क्वालिटी वाली मक्खी चीनी पाट है। जो रेट लिखा हुआ है ना इस पाट का बिल्कुल मुनासिब और बिल्कुल फ़ाइन लिखा हुआ है। अगर यही पाट किसी और से आप पूछें ना आपको बहुत ही हैवी डिमांड आपको बताते हैं, मगर जो रेट लिखा होता है हमारा फ़ाइन और मुनासिब लिखा हुआ है। इसका पाट का फेस देखें, बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत फेस है और लंबे लंबे कानों वाली, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ऊंची लंबी पाट है माशाल्लाह से। बिल्कुल मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। जिस भाई को चाहिए फ़ौरन पेमेंट भिजवा के हमसे डन कर सकता है। खूबसूरत चीज़ है और बहुत ही मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। लंबे लंबे कानों वाली है, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आला नस्ल की क्वालिटी वाली पाट है। देसी पाट है, एक ओरिजिनल चीज़ है, ओरिजिनल पूअर मक्खी चीनी क्वालिटी वाली। बस टूर हो गया ना चलो। इसकी फेस की ज़्यादा देखें माशाल्लाह से खूबसूरत फेस है, लंबे लंबे कान है। फेस देखें बहुत ही लंबे लंबे कान है और बहुत ही बड़ी पाट है माशाल्लाह से, क्वालिटी वाली पाट है। हमारे पास जितनी भी पाटें हैं उन सब से ये बड़ी पाट है, बहुत ही बड़ी पाट है माशाल्लाह से। दांत भी आपको इसके चेक करवाते, दांत चेक कराओ ना, वापस ले आओ। ये देख लें 2 दांत है, छोड़ दियो। बहुत ही बड़ी पाट है और बहुत ही मुनासिब कीमत वाली है। देसी चीज़ है, देसी क्वालिटी वाली पाट है। खूबसूरत फेस है, इसके लंबे लंबे कानों वाली है। दांत आपको इसके चेक करवाए हैं। जवान पाट है, खूबसूरत आला नस्ल की क्वालिटी वाली है। बिल्कुल मुनासिब रेट लिखा हुआ है। जिस भाई को भी चाहिए ये फ़ौरन पेमेंट हमें भिजवा के ये डन कर सकता है। बड़ी पाट माशाल्लाह बहुत ही आला नस्ल की टॉप क्वालिटी वाली मक्खी चीनी पाट चेक करें, बिल्कुल मुनासिब कीमत वाली है। खूबसूरत इसका फेस है, लंबे लंबे कानों वाली, बहुत ही मुनासिब कीमत में हमने ये लगाई है। हमारे पास टोटल आज 7 पट्टे आई हैं, बहुत ही मुनासिब कीमत में। जिस भाई को चाहिए इकट्ठी 7 पट्टे मिल जाएंगी, मुनासिब कीमत वाली हैं। और A+ मक्खी चीनी क्वालिटी वाली पट हैं। इनके कान देखें माशाल्लाह से बहुत ही लंबे लंबे कानों वाली हैं, बिल्कुल मुनासिब कीमत में। बहुत ही आला क्वालिटी वाली नस्ली पट है, पुअर मक्खी चीनी, ओरिजिनल मक्खी चीनी। यही पट आप किसी और से पूछना आपको 25,000 अगले इस तरह की खूबसूरती का बताते हैं, मगर जो रेट लिखा होता है ना हमारा वो बिल्कुल फाइनल और बिल्कुल मुनासिब लिखा होता है। अगर डोर ना इसकी आंखें देखें कितनी प्यारी माशाल्लाह से खूबसूरत आंखें। दांत भी चेक करवा दो, आपको इसके दांत भी चेक करवाते हैं। ये चेक करें, दांतों से खीरी है, बहुत ही कब करें ना, दोबारा चेक करो। ताकत वाला ना बहुत ही मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। बस छोड़ दियो। लंबे लंबे कानों वाली और बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा तोहफा है माशाल्लाह से। आप हमसे लेके इनको आगे भी सेल करेंगे तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त कीमत में आगे ये सेल हो जाएंगी पट्टें। रेट जो इनके लिखे हुए हैं वो बिल्कुल फाइन और बिल्कुल मुनासिब लिखे हुए हैं। बहुत ही आला तरीन क्वालिटी वाली है, पुअर मक्खी चीनी माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत पट्टे हैं। कान इनके देखें माशाल्लाह से लंबे लंबे कान वाली हैं और क्वालिटी वाली मक्खी चीनी है। ये जो है ना ये देसी पट्टे हैं, ओरिजिनल मक्खी चीनी। ये आम नस्ल आम पट्टे नहीं है, ये क्वालिटी वाली पट्टे हैं माशाल्लाह से, सेहतमंद खूबसूरत। इसका कलर चेक करें माशाल्लाह से। चीज़ लें तो इस तरह की चीज़ लें बस। माशाल्लाह बहुत ही आला नस्ल की क्वालिटी वाली पाट चेक करें, पुअर मक्खी चीनी पाट है। खूबसूरत फेस है और लंबे लंबे कानों वाली है। बहुत ही मुनासिब कीमत में हमने लगाई हुई है और बिल्कुल मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। दांतों से खीरी है, बहुत ही खूबसूरत पाट है माशाल्लाह से।
और इसके कानों की लंबाई चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त और लंबे लंबे कान हैं, बहुत ही मुनासिब कीमत वाली पाठ है। अगर तो कानों की लंबाई चेक करें, दांत चेक करो ना, ये देखें दांतों से खीरी है, छोड़ दियो। ये A+ क्वालिटी वाली पाठ है। इसका फेस देखें माशाल्लाह से तोता फेस है, लंबे लंबे कान वाली है, बहुत ही ज़बरदस्त आला नस्ल की क्वालिटी वाली पाठ है। बिल्कुल मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। जिस भाई को चाहिए फ़ौरन परचेजिंग कर सकती हैं हमसे। बिल्कुल मुनासिब कीमत वाली जवान पाठ है, खूबसूरत पाठ है माशाल्लाह से। हमसे लेकिन अगर आप इसको आगे सेल भी करेंगे तो ये आपकी बहुत ज़बरदस्त कीमत में सेल हो जाएंगी पट्टे। टोटल हमारे पास 7 पट्टे हैं। ये देखें, इसके कानों की लंबाई चेक करें, इसका फेस देखें, रेट जो लिखा हुआ है वो बिल्कुल फाइन और बिल्कुल मुनासिब लिखा हुआ है। शानदार क्वालिटी वाली चीज़ें हैं जो ये हमने जो लगाई हैं ना 7 पट्टे हैं। कोई गोट फार्मिंग स्टार्ट करना चाहता है तो उसके लिए परफेक्ट हैं, क्योंकि चीज़ें नस्ली हैं ना। बस माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी वाली पाट चेक करें, A+ मक्खी चीनी पाट है। इसकी आंखें देखें, बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी पाट है, बिल्कुल मुनासिब कीमत में, वाइट आँखों वाली है, मोटी ताज़ी बड़ी पाट है, दांतों से भी खींचे है और बिल्कुल मुनासिब कीमत में हमने ये लगाई हुई है। ऊंची लंबी मोटी ताज़ी पाट है। अगर कोई बंदा हमसे लेके ये पाट आगे भी सेल करेगा ना तो वो बहुत ही मुनासिब कीमत में, बिल्कुल मुनासिब कीमत में टॉप क्वालिटी वाली पाट है माशाल्लाह से। लंबे लंबे कान वाली, खूबसूरत प्यारी सी आँखें, खूबसूरत फेस है, मोटी ताज़ी पाट है। कटोरा ना लंबे लंबे कान वाली है। ये देखें पाक की दौड़ती सेहतमंद है। ये दांत इसके चेक कर लें, जल्दी से खीरी है, बस छोड़ दियो। बहुत ही मोटी ताज़ी और बहुत ही ताकतवर पाट है माशाल्लाह से। इसकी आंखें देखें और इसके कानों की लंबाई चेक करें, माशाल्लाह से लंबे लंबे कान हैं, बहुत ही शानदार और आला नस्ल की क्वालिटी वाली पाट है, बहुत ही मुनासिब कीमत वाली। दांत आपको चेक करवा दिए, दांतों से खीरी है, बहुत ही आपको इसके दांत चेक करवा दिए, दांतों से खीरी है, बहुत ही ज़बरदस्त शानदार क्वालिटी वाली पाट है, बिल्कुल मुनासिब कीमत इसकी लगाई हुई है। बस ले चलो टोरो नगा। जिस भाई को भी ये पार्ट चाहिए ना हमसे फ़ौरन परचेजिंग कर सकते हैं, बिल्कुल मुनासिब कीमत में लगाई हुई है और टॉप क्वालिटी वाली बेहतरीन पार्ट है, शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही आला नस्ल की क्वालिटी वाली पार्ट चेक करें माशाल्लाह से। आप इसका फेस देखें, कितना प्यारा खूबसूरत फेस है और लंबे लंबे कानों वाली देसी पार्ट है, एक ओरिजिनल चीज़ है माशाल्लाह से, ये क्वालिटी वाली पार्ट है। दांत भी आपको इसके चेक करवा देंगे, दांतों से खीरी है ये पार्ट। रेट बिल्कुल मुनासिब लिखा हुआ है और बिल्कुल फ़ाइन लिखा हुआ है। आला नस्ल की टॉप क्वालिटी वाली चीज़ है माशाल्लाह से, बिल्कुल रेट फाइन लिखा हुआ है। ये पट्टे हमसे लेके आप इनको आगे भी सेल कर सकते हैं और इसके अलावा गोट फार्मिंग भी स्टार्ट करना चाहें तो ये बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको पट्टे मिल रही हैं। दांत आपको इसके चेक करवाते हैं, दांत चेक करो ना, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह से। ये देखें दांतों से खीरी, छोड़ दियो। रेट बिल्कुल फ़ाइन और बिल्कुल मुनासिब लिखा हुआ है और चीज़ जो है ना इंशाल्लाह जिस भाई के पास भी जाएगी ना इंशाल्लाह उनका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि ये क्वालिटी वाली चीज़ है और बिल्कुल मुनासिब लगाई है हमने। पट्ठों का रेट ना बहुत ही हाई रेट होता है इस तरह की क्वालिटी वाली पट्ठों का, अगर हमारा रेट बिल्कुल मुनासिब और बिल्कुल फ़ाइन लिखा होता है। ये देखें चीज़ें देखें माशाल्लाह से, A+ क्वालिटी वाली चीज़ें हैं, बहुत ही आला नस्ल की शानदार नस्ल की क्वालिटी वाली पूर मक्खी जितने पट्टे हैं। बस पार्ट में ले चलो, दूसरी पार्ट में माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त लंबे लंबे गानों वाली देसी क्वालिटी वाली पार्ट है, बिल्कुल मुनासिब कीमत में। ये देखें खाती पीती सेहतमंद खूबसूरत और क्वालिटी वाली पार्ट है, देसी चीज़ है, ओरिजिनल मक्खी चीनी। सीना इसका देखें माशाल्लाह से मोटा चौड़ा सीना है, खूबसूरत है और इसकी जो डिमांड लिखी हुई है ना वो बहुत ही मुनासिब और बहुत ही फ़ाइन लिखी हुई है, बहुत ही ज़बरदस्त पार्ट है माशाल्लाह से। बहुत ही आला नस्ल की टॉप क्वालिटी वाली मक्खी चीनी पार्ट चेक करें भाई, बहुत ही मुनासिब कीमत में लगाई हुई है। पार्ट के कान चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त और लंबे लंबे कान हैं और खूबसूरत फेस है माशाल्लाह से, बिल्कुल फ़ाइन और मुनासिब इसकी कीमत लिखी हुई है। जिस भाई को चाहिए, हमारे पास टोटल 7 पट्टियाँ और इकट्ठी सेल करनी है। जिस भाई को एक चाहिए एक भी मिल जाएगी, मगर जो बंदा इकट्ठी लेगा ना एक बात है उसको फिर मिलेंगी मुनासिब। दांतों से खीरी है, बहुत ही मुनासिब कीमत वाली पार्ट है माशाल्लाह से। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त और लंबे लंबे कान हैं, खूबसूरत और आला नस्ल की टॉप क्वालिटी वाली पार्ट है। अगर ले चलो, ये देखें इसके कान देखें, कानों की लंबाई चेक है, दांत चेक करो ना, ये देखें दांतों से खीरी है, बस छोड़ दियो। बहुत ही मुनासिब कीमत वाली क्वालिटी वाली पार्ट है। चीज़ देखें माशाल्लाह से A+ और आला नस्ल की क्वालिटी वाली चीज़ है, क्वालिटी वाली पार्ट है।
ये बहुत ही प्यारी और खूबसूरत है, बस वीडियो में नहीं लग रही, हकीकत में ये बहुत मुनासिब कीमत में बहुत ही खूबसूरत पार्ट है।